हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो मैं कुछ दिनों से बंगाली व्लॉग दे रही थी। मैंने सोचा कि मैं बंगाली हूँ यार, मैं बंगाली में वीडियो बनाती हूँ। बट नहीं, हमारा जो सारा फ्रेंड्स है, सब्सक्राइबर्स है, सो सभी ने मतलब बहुत सारे फ्रेंड्स ने हमें कमेंट किया है कि मैम प्लीज़ हमें बंगाली समझ नहीं आता और प्लीज़ जो जिस तरीके की चैलेंजिंग वीडियो बना रहे थे उसी तरीके से चैलेंजिंग वीडियो बनाइए। तो मैंने सोचा कि यार आप लोगों को मतलब आप लोग है तो हम सारे यूट्यूबर है, तो अगर आप लोग जिस तरह का वीडियो देखना चाहते हो हम तो उसी तरीके के वीडियो ही बनाएंगे। तो मैंने सोचा कि चलो ब्लॉग ब्लॉग देखने में कोई मतलब उतना इंटरेस्टेड नहीं है और बंगाली है खास करके। और मेरा जितना सारा दोस्त है बंगाली से ज़्यादा मतलब नॉन बंगाली ज़्यादा है, तो सबको तो बंगाली समझ नहीं आते। तो हमने सोचा कि चलो हम जैसे हिंदी में चैलेंजिंग वीडियो बनाते थे वही बनाते हैं। तो ये वाला जो चैनल है इसमें सिर्फ मैं चैलेंजिंग वीडियो ही डालूंगी, अब से मैंने तय किया है। और अगर मुझे ब्लॉग बनाने का शौक है तो मैं सेकंड चैनल मतलब ओपन कर लूंगी, बट यहाँ पर सिर्फ ब्लॉग ही दूंगी। तो चलिए, बहुत ज़्यादा बकबक कर लिया मैंने, और ज़्यादा बकबक ना करते हो वीडियो को स्टार्ट करते हो। और आज हम स्विजिंग चैलेंज के ऊपर वीडियो करेंगे, ठीक है। आज हम स्विजिंग चैलेंज करेंगे, तो ऐसे करके हम देंगे आज स्विजिंग चैलेंज, कल हैंड कैनिंग, कल परसों ईयर पुलिंग, इस तरह का वीडियो हम देते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम स्विचिंग करेंगे ये वाला, ये देखिए एक पेपर का टुकड़ा मैंने लिया है और इसको अच्छे से फोल्ड कर लिया है, ठीक है। तो इससे हम करेंगे। और आप लोग मुझे प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि आप लोग मतलब कितना स्विचिंग देखना चाहते हो और किससे स्विचिंग देखना चाहते हो, ठीक है। मतलब किस चीज़ से मैं करूँ स्विचिंग। तो मैं आज पेपर के टुकड़े से कर रही हूँ और ग्रास से भी करेंगे, हर एक चीज़ से करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए। वन, टू, नहीं हुआ, 3, नहीं हुआ। एक मिनट, इसको हम थोड़ा मतलब ठीक से फोल्ड कर लेते हैं। मतलब क्या होता है, पेपर का टुकड़ा जब गीला हो जाता है तो उससे नहीं अच्छा होता, मतलब अच्छा नहीं होता। फोर, 5, 6,
तो और नहीं हो रहा है। सो फ्रेंड्स, हमारा ये छोटा सा सृजी चैनल का वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। और मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं कोई न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।